اراكين ركن بلدیہ وسابقہ ركن بلدیہ سینئر مجلسی رکن معزز حاضرین اکرام بزرگان ملت میرے نوجوان ساتھیوں 7 دسمبر کے دن حلقہ اسمبلی نام پلی اور اسمبلی انتخابات کی رائے دہی کا دن ہے. مجلس اتحاد المسلمین نے دوبارہ حلقہ اسمبلی کی نمائندگی کے لیے جناب جعفر حسین میراد صاحب کو اپنا امیدوار نامزد کیا ہے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, مجلس اتحاد المسلمین اپنی خدمات کا ایک عظیم ریکارڈ رکھتی ہے. مجلس اتحاد المسلمین کامیابی کے ساتھ پچھلے 60 سال سے عوام کی خدمت کرتی آ رہی ہے. مجلس اتحاد المسلمین کی خدمات کا ایک منفرد پہلو یہ بھی رہا کہ اس جماعت نے ہمیشہ بے باک طریقے سے عوام کے مسائل کی نمائندگی کی. مجلس اتحاد المسلمین نے کبھی حکمت کے نام پر بزدلی کے مظاہرے نہیں کیے. مجلس اتحاد المسلمین نے ہمیشہ عوام کے مسائل کو ترجیح دیا, اور تاریخ گواہ ہے کہ ایسی حکومتیں بھی اقتدار پر تھیں, ایسی پارٹیوں کو اقتدار ملا جو مجلس اتحاد المسلمین سے ان کو الرجی نفرت تھی, مگر ہمیشہ مجلس نے بے باک طریقے سے ایوان اسمبلی ہو, ایوان پارلیمان ہو, یا پھر ایوان بلدیہ ہو, یہاں پر عوام کے مسائل کو بیان کیا. حکومت وقت کے سامنے عوام کے مسائل کو سامنے رکھ کر ان سے جوابات طلب کیے. یہ مجلس اتحاد المسلمین کا ایک کارنامہ کا ایک پہلو ہے. وہیں پر آپ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ مجلس نے تعلیم ادارے قائم کیے جو الحمدللہ آج کامیابی کے ساتھ چل رہے ہیں, اور 30-35 سال سے یہ ادارے چل رہے ہیں. ان اداروں سے ہزاروں کی تعداد میں مسلم اقلیت کے بچے اور بچیاں اپنی تعلیم حاصل کر کے دنیا کے مختلف ممالک میں اپنا نمایاں مقام حاصل کیا. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, مجلس کی خدمات کا اگر ریکارڈ پیش کرنا شروع کروں تو ایک بہت دیر ہو جائے گی. اس مقابل میں جتنے بھی امیدوار ہیں, چاہے حلقہ اسمبلی نام پلی سے کیوں نہ ہو, یا کاروان سے, یا چار مینار سے, یا خود پورے سے, یا چندرائن گٹے سے, یا ملک پیٹ سے, بہادر پورے سے, راجندر نگر سے, یہ تمام کے تمام میں ایک بات جو عام ہے وہ یہ ہے کہ عوام کے درمیان میں آ کر یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے کامیاب کرو, مجھے کامیاب کرو, اور اس مجلس آپ سے کہہ رہی ہے کہ جماعت کو کامیاب کرو. یہ آ کر یہ کہتی ہیں کہ اپنی انفرادیت کو عوام کے سامنے ظاہر کرتے ہیں, اور انفرادیت کی کامیابی کے لیے آپ سے ووٹ کا مطالبہ کرتے ہیں. مجلس حلقہ اسمبلی نام پلی کے رائے دہی نگان سے کہہ رہی ہے کہ جماعت کے نام پر ووٹ دیجیے, جماعت کو کامیاب کریے. اس لیے کہ میرے بھائی, تاریخ گواہ ہے کہ شخصیتیں ختم ہو جاتی, انفرادیت مٹ جاتی ہے. اگر کوئی چیز باقی رہتی ہے تو اجتماعیت رہتی ہے, اگر کوئی چیز باقی رہتی ہے تو جماعت رہتی ہے, جماعتیں رہتی ہیں. اسی لیے میں آپ سے عرض کر رہا ہوں, یہ 60 سال کا جو سفر ہم نے طے کیا, یہ کامیابی سے اس لیے طے کیا کہ ہم متحد رہے. آج بھی ہم کو اپنے اتحاد کے ذریعے اور اتحاد کی طاقت اور قوت کے بلبوتے پر مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار کو کامیابی دلانا ہے. آج یہاں پر مختلف پارٹی کے امیدوار ہیں, کانگریس پارٹی کا ہے, بی جے پی کا ہے, اور دیگر پارٹیز کے امیدوار ہیں. بتائیے, آپ 4.5 سال میں کیا کبھی آپ نے بی جے پی کے امیدوار کو حلقہ اسمبلی نام پلی کے گلی کوٹوں میں پایا؟
क्या क्या कभी आपने जो तेलुगु देशम और कांग्रेस का उम्मीदवार जो आज इलेक्शन की कामयाब अपनी कामयाबी के लिए तेलुगुओं में फिर रहा है, क्या आपने इलेक्शन से 2 महीने पहले भी उसको कहीं पर पाया, कहीं आपने देखा उसको? नहीं देखा, इसलिए कि इनमें ना इखलास है, इनमें ना जज्बा है खिदमत का, ना इनकी सोच है। वो ये समझते कि इलेक्शन से 1 महीना पहले आकर बुलंद बांग वादे करना, दावे करना और अपने आप को ऐसा इजहार करना कि मैं ऐसा कर दूंगा। मेरे भाई, 4.5 साल अगर कोई जमात के जिम्मेदारान हल्का असम्बली नामपल्ली में बार बार आपके दरमियान में थे, आपसे राबते में थे, तो मजलिस इत्तेहाद उल मुस्लिमीन के अराकीन थे। इसीलिए मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि जमात को कामयाब करिए। कांग्रेस का उम्मीदवार मशाशा से बहुत सी घाट घाट का पानी पीकर अब कांग्रेस में आया है। मुझे पूरा यकीन है कि इंशाअल्लाह ताला अल्लाह सुभाना व तआला अपने फजल व करम से कांग्रेस और बीजेपी को शिकस्त देगा, तो फिर ये 4 साल तक गायब हो जाएंगे। तो फिर 2-3 साल के बाद जब बल्दिया का इलेक्शन आएगा तो शायद उठ के आएंगे, या नहीं तो फिर कहेंगे कि फिर आप देखेंगे 2023 में आएंगे। मेरे भाई, इसीलिए मैं आपसे बार बार इस बात का इकरार कर रहा हूँ, तकरार कर रहा हूँ कि जमात को कामयाब करिए। मुझे इनफरादियत या जाफर हुसैन को नहीं बल्कि मजलिस इत्तेहाद उल मुस्लिमीन को कामयाब करिए। आज कांग्रेस पार्टी और बीजेपी ये दोनों मिलकर मजलिस इत्तेहाद उल मुस्लिमीन पर तनकीद करते हैं। कांग्रेस पार्टी कहती है मजलिस फिरका परस्त है, बीजेपी कहती है कि मजलिस एंटी नेशनल है, मजलिस नेशनलिस्ट नहीं है। मेरे भाई, आपके सामने अगर बहुत सी मिसालें रख सकता हूँ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दिमाग दिया, अल्लाह ने अपने फजल व करम है, ये कांग्रेस पार्टी को पसंद नहीं आता। इसीलिए राहुल गांधी चार मीनार को आए, हमारे अखलाक की निशानी के सामने खड़े होकर मजलिस इत्तेहाद उल मुस्लिमीन पर तनकीद करते हुए कहा कि मजलिस महाराष्ट्र बिहार में क्यों इलेक्शन लड़ रही है, क्यों इलेक्शन लड़ रही है? जब मैंने उसका जवाब दिया, इसका जवाब कुदरत ने भी दिखा दिया, इलेक्शन क्यों लड़ रही है, यानी इलेक्शन नहीं लड़ना, क्या हम इसलिए पैदा हुए कि जवाहरलाल नेहरू को हमने वोट दिया, क्या हम इसलिए पैदा हुए कि इंदिरा गांधी को वोट दिया, राजीव गांधी को वोट दिया, इनके तमाम को वोट दिया? राहुल गांधी कह रहे हैं कि मुझे भी वोट दे दो। आखिर हासिल क्या हुआ मुझे बताओ, कौन सा इंसाफ तुमने किया? 70 कमेटी अगर आप पढ़ेंगे, मिश्रा कमीशन पढ़ेंगे, कुंडू कमेटी पढ़ेंगे, नेशनल सैंपल सर्वे पढ़ेंगे, इतना बड़ा मुल्क है कि यही काबिल है। बल्कि मजलिस ये कहती है कि 2019 के पार्लियामेंट इंतखाबात जब होंगे, तो मुझे पूरा यकीन है कि इलाकाई पार्टी बहुत बड़ा रोल अदा करेगी। आज हिंदुस्तान को, हिंदुस्तान की सियासत को, हिंदुस्तान के गरीबों को, हिंदुस्तान के मजलूम आवाम को, हिंदुस्तान की कमजोर आवाम को जरूरत क्या है कि गैर कांग्रेस गैर बीजेपी की हुकूमत चाहिए। और मजलिस वही कोशिश कर रही है। महाराष्ट्र में मैंने जाकर प्रकाश अम्बेडकर साहब से, बाबा साहेब अम्बेडकर के पोतरे उनकी पार्टी से इत्तेहाद किया तो कांग्रेस को पसंद नहीं आया। मैंने उत्तर प्रदेश में जाकर मजलिस के हरे प्रसाद को बुलंद किया, कराची के बल्दिया कामयाब हुए, जिनको पसंद नहीं आया। हमने बिहार में जाकर मरकज सियासी का नारा लगाया, जिनको पसंद नहीं आया। तो बोल रहे नहीं, वोट काट रहे, सौदा कर लिए, सौदा कर लिए। बीजी से बीजी होती, बीजी से चोटी नहीं होती। क्या से बीजी होती, अब जो बीच में लड़ा क्या उसको ऐसी होता। मैं बीजी से के जी, बीजी से के जी, मैं यकीन नहीं कर रहा। बोले सुनो, लवाम का खम्मा। मेरे भाई, कोई राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट डाल दिए, आरपी राइट टू एजुकेशन एक्ट पढ़िए। मैं पार्लियामेंट में खड़े होकर 2005 में असदुद्दीन अवैसी ने मजलिस की तरफ से खड़े होकर लोकसभा में कहा कि राइट टू एजुकेशन एक्ट का इजरा अकलियती तालीमी इदारों पर नहीं हो सकता, इसलिए कि ये हिंदुस्तान की दफा
संविधान की आई दफा 30 के खिलाफ है, हुकूमत ने माना उसको मुस्तस्ना रखा, अब आप बोलते मैं सबसे होगा। अरे पढ़ो यार, पढ़ कर आओ। मजलिस की दुश्मनी में बहकी भाई के वादे तो सब करते और करते रहेंगे, मगर थोड़ा पढ़ो मेरे भाई, इनमें इखलास नहीं है, इनमें कोई जज्बा नहीं है खिदमत का। सिर्फ हर 4 साल के बाद मौसम इलेक्शन आ गया तो ये शोभा आ जाती है, ये कुछ इनको मालूम नहीं, कुछ जज्बा नहीं। आप अंदाजा लगाइए कि मजलिस पिछले 4.5 साल में हल्के असेंबली नाम पसी में गवर्नमेंट के जितने उर्दू मीडियम मदारिस थे, मेरे ख्याल से अगर मेरा हाफिजा सही है तो 4.5 साल में मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन ने 40,000 बच्चों को, 40,000 गवर्नमेंट स्कूल के बच्चे और बच्चों को बैग दिए, जिसमें 6 रंगों के कंपास पास, कम से कम 4,500 ऑल इन वन गाइड दिए, जो इस गवर्नमेंट के स्कूल मदारिस 70% या हर एक 5% जाते हैं, उनके हेडमास्टर को 6,000 रुपए का इनाम हर साल। अब आप बताइए कि 4.5 साल में आपका क्या रिकॉर्ड है? आपका कोई रिकॉर्ड नहीं, आपका रिकॉर्ड तो कुछ और ही रिकॉर्ड है, आपका रिकॉर्ड तो बहुत बड़ा रिकॉर्ड है। मैं नहीं चाहता कि इसको बकरी भूसा मारू, पर रिकॉर्ड है इनका, मगर मजलिस ने यह काम किया, 4 साल में 40,000 बच्चों को बैग किए, हर साल 60 लाख 65 लाख खर्चा करती है मजलिस इन गवर्नमेंट उर्दू मीडियम मदारिस में, और इन 4 साल में कम से कम 7,000 से 8,000 हल्के असेंबली नाम पसी के बच्चे बच्चों को बैठा बैठे गए, और मजलिस से काम कर रही है, गवर्नमेंट से लड़कर केसीआर से मिलकर रेजिडेंशियल स्कूल बनाए। अब इनको तकलीफ हुई उनसे केसीआर से मिलिए, अरे हम किससे भी मिलते, आपको क्या तकलीफ है भाई? आप मिलना चाहते आओ मिला दो, आपको गरीब इतनी हफत होगी नहीं मिले, अरे मिले तो लड़े ना दिलाए ना। 200 स्कूल रेजिडेंशियल स्कूल तेलंगाना में 50,000 बच्चे और बच्चियां पढ़ रहे, 25,000 मुस्लिम बच्चे, 25,000 मुस्लिम बच्चियां, छठी जमात से 12वीं जमात तक तालीम फ्री, एक एक बच्चे के ऊपर हुकूमत 1,20,000 रुपये खर्चा कर रही है। मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं, इन रेजिडेंशियल स्कूल में अपने बच्चे और बच्चियों को एडमिशन दिलाइए, तालीम का मियार गैर मामूली है, और आप देखेंगे 10 साल के बाद तेलंगाना और हैदराबाद एक इंकलाब